ख़वातीन व हज़रात, हर्बल वे यूट्यूब चैनल की तरफ से डॉक्टर मुनीर अहमद बिजानी का सलाम। आजकल सर्दियाँ आ रही है, सर्दियों के अंदर एक बल्कि दमा हो जाता है। दमा की ऐसी तकलीफ होती है कि एक दौरा पड़ जाता है, आदमी के लिए सांस लेना दुश्वार हो जाता है, उसको माथे पे पसीना आ जाता है और वो बुरी हालत कंडीशन के अंदर होता है। सांस में भी तकलीफ होती है, सांस की नाली में भी सोजिश हो जाती है। डॉक्टर मसूद एंड सनवर ने HR34 दमे के लिए दवाई निकाली है। ये दमा का आप इस्तेमाल करेंगे, आपका बलवी दमा जो है दूर हो जाएगा, आपकी सर्दियां जो अच्छी गुजर जाएगी। इसलिए आप इसको इस्तेमाल करें। जो मेरे चैनल में नए हैं, मेरी अपील है मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और आगे से आगे लोगों को मेरे हर्बल वे के बारे में बताएं। अस्सलाम वालेकुम।